हेलो फ्रेंड, आज के वीडियो में आप सीखने वाले हैं कि पुराने जींस पे कलर कैसे करें घर पर। तो चलिए चलते हैं। जींस को पानी में गीला करेंगे अच्छी तरह से। जींस को किसी चीज़ पर रखेंगे पानी गिरने के लिए। गैस ऑन करेंगे, पतीला रखेंगे, 6 लीटर पानी इसमें डालेंगे। लकड़ी का डंडा लेंगे, 50 ग्राम नमक डालेंगे और पानी को 10 मिनट उबालेंगे। दस मिनट हो चुका है। कलर इसमें डालेंगे जो कि मैंने लिया है कदम पक्का रंग। अगर आपको लेना होगा तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहे तो वहां से ले सकते। एक जींस में एक पॉकेट कलर डालेंगे। कलर को 10 मिनट उबालेंगे। दस मिनट हो चुका है। हाथ में ग्लव्स पहन लेंगे ताकि हाथ पे कलर ना लगे। जींस को कलर में डालेंगे। गैस ऑन रखेंगे और 30 मिनट जींस को इसी में रखेंगे ताकि कलर एक बराबर इस पे आएगा। ऊपर नीचे करेंगे ताकि कलर एक बराबर इस पे आएगा। जींस को कलर में इसी तरह से दबेंगे ताकि कलर एक बराबर इस पे आएगा। डेनिम जैकेट कलर करना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। शर्ट कलर करना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हाफ पैंट कलर करना चाहते हैं तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डाई फिक्स इसमें डालेंगे जो कि मैंने लिया है, मेरे पास पहले से बचा था, वही यूज करेंगे। अगर आपको लेना होगा तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहे तो वहाँ से ले सकते हैं। डाई फिक्स यूज करने से यही फायदा होगा कि कपड़े का कलर फिक्स हो जाएगा। फिर से जींस को ऊपर नीचे करेंगे ताकि कलर एक बराबर इस पर आएगा। डाई फिक्स यूज करना चाहते हैं तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहे तो वहाँ से देख सकते हैं। जींस को ऊपर नीचे करेंगे इसी तरह से। टी शर्ट कलर करना चाहते हैं तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तीस मिनट हो चुका है, गैस ऑफ करेंगे।
जींस को बाहर निकालेंगे। कलर करने के लिए कुछ देर इसी तरह से रखेंगे। कलर गर चुका है, डाइफिक्स वाला पानी में डालेंगे और उसमें 10 मिनट रहने देंगे ताकि कलर फिक्स हो जाए बढ़िया से। दस मिनट हो चुका है, जींस को बाहर निकालेंगे। पानी गड़ने के लिए कुछ देर इसी तरह से रखेंगे। सूखने के लिए रस्सी पर डालेंगे। सूखने के बाद देखिएगा कितना बढ़िया हो जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचेगा।